Hello, dear children. I extend a very warm welcome to all of you in my EVS video class. I'm sure you all are doing good, and I hope the same for your family members also. I'm sure you all are taking good care of yourself, keeping yourselves protected, keeping yourselves covered, and taking all the necessary precautions. Do take care of yourself, children, because as such this is extremely cold at the moment. Thand bhi bahut zyada hai, to aapko bahut zyada precaution ki zarurat hai. Keep yourself covered, listen to your parents, be obedient, then follow all the safety precautions, follow all the basic hygiene rules, and stay happy, stay healthy, stay safe. This is our EVS class, children, and we are doing lesson number 15, which is Animals Around Us. In this chapter, we have discussed about different types of animals. We have discussed about different groups of animals. Then we have talked about homes and babies of some domestic animals, and homes and babies of some pet animals. Chapter number 15, which is Animals Around Us. इस chapter में हमने अभी तक क्या क्या पढ़ा, मतलब इस chapter में हमने क्या क्या पढ़ा, हमने पढ़ा कि animals को हम कितने type में divide कर सकते हैं, animals के कितने type होते हैं. Animals हैं, सारे animals तो एक से नहीं होते, सारे animals एक जगह पे भी नहीं रहते, एक से environment में नहीं रहते हैं. सबकी फूड हैबिट अलग अलग होती है, मतलब उनके रहने का तरीका, खाने का तरीका सब अलग अलग होता है. तो उसके बेसिस पे एनिमल्स को सिक्स टाइप में डिवाइड किया गया है. ये सिक्स टाइप्स कौन कौन से हैं? फर्स्ट टाइप इज इंसेक्ट्स, जिनको कि हम हिंदी में कीड़े मकोड़े बोलते हैं. ये बहुत छोटे होते हैं, दीज आर वेरी स्मॉल एनिमल्स. सम ऑफ देम हैव विंग्स टू फ्लाई, सम डू नॉट हैव विंग्स, ठीक है. देन नेक्स्ट टाइप ऑफ, सेकेंड टाइप ऑफ एनिमल्स आर water animals. The animals that live in water are known as water animals, like fish, octopus, seahorse. These are water animals and they live in water. Fish may be, there are different varieties of fish, bahut tarah ki fish hoti hai, and they all live in water, so they are water animals. Then third type of animals are amphibians. Amphibians are animals that can live on land as well as on water, ठीक है. ये दोनों जगह रह सकते हैं, पानी में भी रह सकते हैं और जमीन पे भी रह सकते हैं. दे आर नोन एज एम्फीबियंस, AMPHI. एम्फी मीन्स बोथ, दैट मीन्स एनिमल्स दैट कैन लिव ऑन लैंड एज वेल एज इन वॉटर. इसके एग्जाम्पल्स है टोड, फ्रॉग, न्यूट, सैलमेंडर. जो टोड एंड फ्रॉग, टोड एंड फ्रॉग में काफी सिमिलैरिटी है. देर आर सम बेसिक डिफरेंसेस, थोड़ा सा डिफरेंस है. जैसे जो फ्रॉग होते हैं, फ्रॉग के जो लेग्स होते हैं दे आर वेरी लॉन्ग, लंबे लंबे होते हैं. इनफैक्ट उसके मुंह से भी लंबे होते हैं, उसकी बॉडी से भी लंबे होते हैं, और वो जब उसको पूरा एक्सटेंड करते हैं तो वो बहुत जंप आ सकते हैं दूर तक, ठीक है. और फ्रॉग्स की जो स्किन होती है, फ्रॉग्स भी थोड़े ग्रीनिश ग्रीनिश ब्लैकिश से होते हैं, उनकी स्किन बड़ी स्लाइमी चिकनी चिकनी सी होती है. बट जो टोड होते हैं, उनके लेग्स जो होते हैं थोड़े वो छोटे छोटे होते हैं, एंड टोड जो है वो जमीन पे क्रॉल करते हैं. दे क्रॉल बट दे आर नॉट रेप्टाइल्स, बिकॉज दे कैन लिव ऑन लैंड एज वेल एज इन वॉटर, सो दे आर एम्फीबियंस. तो जो टोड होते हैं उनके लेग्स छोटे होते हैं, दे प्रेफर टू क्रॉल, एंड उनकी स्किन बड़ी ड्राई और बड़ी डर्टी गंदी सी होती है, मतलब देखने में बहुत गंदी लगती है, ड्राई एंड उसमें स्पॉट स्पॉट जैसे होते हैं, ठीक है. सो दीज आर एम्फीबियंस. Then reptiles, reptiles are the animals that crawl. जो crawl करते हैं वो reptiles होते हैं, like snake, lizard, crocodile, alligator. These are all reptiles. They live on, reptiles जो होते हैं वो जमीन पे रहते हैं, but they spend a great deal of water time in water also. मतलब ये वैसे तो reptiles जमीन पे रहते हैं, बट ये अपना, कुछ एक रेप्टाइल जो है ये अपना बहुत टाइम वॉटर में भी स्पेंड करते हैं, स्पेशली क्रोकोडाइल एंड एलिगेटर.
lizard hai, snake hai, crocodile, alligator, these are all reptiles. Then any animal, यहाँ तो जैसे मैंने बताया बहुत कम examples है, any animal जैसे earthworm है, ठीक है, earthworm is also a reptile, crawl करता है, caterpillar है. Then birds, birds are our flying friends, birds can fly, they have feathers and wings, they have feathers on their body to protect their skin, they have wings, they can fly. Like other animals, they do not have teeth. जैसे दूसरे animals के teeth होते हैं, birds do not have teeth. They use their beak for all purpose. सारा काम अपना करने के लिए birds अपना beak use करते हैं. कुछ जमीन से कुछ pick up करना हो, वो जमीन से beak से उठा के मुंह में डाल लेते हैं. Nest बनाने के लिए भी जो चीजें वो pick up करते हैं, they pick it up with the help of their beak only. तो different birds have beaks of different shape and different size. सबकी बीक का शेप भी सेम नहीं है, सारे बर्ड्स की बीक का साइज भी अलग अलग होता है, इनफैक्ट कलर भी डिफरेंट हो सकता है, ठीक है. एंड देन मैमल्स, मैमल्स आर द एनिमल्स दैट गिव बर्थ टू देयर बेबीज, सो वी ह्यूमन बीइंग्स आर आल्सो मैमल्स. लायन, टाइगर, एलिफेंट, ह्यूमन बीइंग्स, दीज आर कैट, डॉग, काउ, दीज आर मैमल्स बिकॉज दे गिव बर्थ टू देयर बेबीज. मोस्ट ऑफ द एनिमल्स ले एग्स, जैसे बर्ड्स हैं वो एग्स देते हैं, व्हेन द एग्स हैच बेबी बर्ड्स कम आउट, ठीक है. सो जो भी ये एनिमल्स हैं ये तो लैंड पे रहते हैं. ओनली टू मैमल्स दैट इज व्हेल एंड डॉल्फिन, दीज आर टू डिफरेंट टाइप ऑफ फिश, दे लिव इन वॉटर. एलिफेंट इज द लार्जेस्ट एनिमल एंड लार्जेस्ट मैमल ऑन लैंड, एंड ब्लू व्हेल इज द बिगेस्ट मैमल and biggest animal on earth. Water and land mila karke blue whale is the biggest animal, and since it is a mammal so blue whale is the biggest mammal also. Okay, so these are the six different types of animals. Now we can divide the animals into different groups also. Some are wild, some are domestic, and some are pet. Wild animals are the animals that live in forest, like zebra, giraffe, lion, tiger, elephant. Then domestic animals are the animals that are helpful to us, जो हमें किसी भी तरीके से थोड़ी help करते हैं, they are domestic animals like cow, buffalo, goat, sheep, ठीक है, these are domestic animals and they live on farm mostly. But there are so many people, especially in villages, people keep cow at home, but cow रखने के लिए फिर उनके पास जगह होनी चाहिए, but otherwise these are domestic animals, they live on farm. And all these domestic animals have different type of place to live, जहां पर उनको रखते हैं, एंड सबकी जो रहने की जगह है सबका अलग अलग नाम है, अभी हम वो भी देखेंगे. एंड देन पेट एनिमल्स, पेट एनिमल्स आर द एनिमल्स दैट लिव विथ अस इन आवर होम्स. सो नाउ लाइक पेट एनिमल्स में कैट्स आर देयर, डॉग्स आर देयर, फिश है, बर्ड है. फिश इज अ वॉटर एनिमल, बर्ड्स आर बर्ड्स, बाकी कैट है, डॉग है, दीज आर डिफरेंट काइंड ऑफ एनिमल, बट वेन वी ग्रुप देम दे ऑल कम इन द कैटेगरी ऑफ, इन द ग्रुप ऑफ पेट एनिमल्स. सो एनिमल्स किसी भी टाइप के हो सकते हैं, बट दे आर डिवाइडेड इन टू थ्री ग्रुप्स. ओके चिल्ड्रन, लाइक डोमेस्टिक एनिमल्स, पेट एनिमल्स टू हैव देयर होम्स. घर पे हम पेट एनिमल्स को रखते हैं तो उनको रखने के लिए हमें प्रॉपर प्लेस भी देनी चाहिए. सो पेट एनिमल्स टू हैव डिफरेंट प्लेस टू लिव, जहां वो रहते हैं सबका अलग अलग नाम होता है, ठीक है. सो नाउ एंड आफ्टर दैट वी हैव डन होम्स ऑफ डोमेस्टिक एनिमल्स एंड पेट एनिमल्स आल्सो. सो टुडे बिफोर स्टार्टिंग विद द रिटन एक्सरसाइज वी विल जस्ट रिवाइज द होम्स एंड बेबीज ऑफ दीज डोमेस्टिक एनिमल्स एंड पेट एनिमल्स. ओके, डोमेस्टिक एनिमल्स आर cow, horse, goat, sheep, hen and camel. Buffalo, जिसको भैंस बोलते हैं, that is also domestic animal because we get milk from buffalo also. There are so many people who consume buffalo milk. बहुत सारे लोग buffalo का milk पीते हैं, buffalo milk से उसके milk products बनते हैं, पनीर बनती है, घी बनती है. जैसे cow milk का घी मिलता है, वैसे buffalo के milk का भी घी मिलता है. So cow, its baby is known as calf. And home of the cow is known as shed. Cow का जो home होता है उसको क्या बोलते हैं? That is known as shed. Then horse. The baby of a horse is foal, and its
place where the horse lives is a known as stable, जिसको हिंदी में कहते हैं अस्तबल. Then goat. The baby of a goat is kid and its home is known as barn. Then sheep. The baby of a sheep is known as lamb and the place where sheep lives is also known as barn. Barn को हिंदी में कहते हैं बाड़ा. जैसे एक राउंड से एक एरिया को राउंड शेप पे कवर करते हैं वो स्टिक्स लगा लगा करके, ठीक है, उसको पूरा एक कवर जैसा कर देते हैं सो दैट द एनिमल्स कैन नॉट गो आउट. उसके अंदर जो शीप या जो गोट रहती है वो बाहर ना जा सके, उसको पूरा स्टिक्स से जैसे पूरा कुछ एरिया को कवर कर देते हैं. देन हेन. हेन्स बेबी इज नोन एज चिक एंड द प्लेस वेयर हेन लिव्स इज नोन एज कूप. एंड देन कैमल. Camel's baby is also known as calf and the home where camel lives is known as shelter. Now you can see the pictures on page number 94 in your EVS books. You can see the picture. You can see the picture of a shed. In fact, jo buffalo hoti hai bhas, wo bhi jahan pe rehti hai usko bhi jahan rakhte hai. That place is also known as shed. Usko bhi shed bolte hai. You can see the picture of a shed. You can see the picture of a stable. स्टेबल इज अ बिग फार्म, बड़ा सा फार्म जैसे होता है और इट इज कवर्ड फ्रॉम ऑल द साइड, चारों साइड से कवर होता है और उसके अंदर स्टेबल्स होते हैं. स्टेबल मतलब एक एक हॉर्स के लिए एक एक स्टेबल होता है, एक एक अस्टेबल होता है. पूरे एरिया दैट होल एरिया इज नोन एज स्टेबल एंड एक एक प्लेस होती है एक एक हॉर्स के लिए, ठीक है, बिकॉज हॉर्स रिक्वायर लॉट ऑफ केयरिंग. उसका बहुत मसाज करना पड़ता है, उसकी बॉडी को मसाज करते हैं, उसके जो लेग्स होते हैं उनको मसाज करना पड़ता है, फिर उनको डेली रनिंग वगैरह करवानी पड़ती है टू मेक देम स्ट्रांग. ओके, देन यू कैन सी बार्न. जैसे मैंने बताया बार्न है, राउंड से एरिया को साइड से यू कैन सी द स्टिक्स, उसे स्टिक्स से पूरा कवर कर दिया है. एंड देन कूप, ठीक है. गोट एंड शीप बोथ लिव इन बार्न, ठीक है. शेल्टर, शेल्टर भी मतलब कवर्ड एरिया जहां पे कैमल को रखते हैं. नाउ यू कैन सी द होम्स ऑफ पेट एनिमल्स ऑन पेज नंबर 95. सो पेट एनिमल्स आर डॉग, कैट, बर्ड, फिश एंड रैबिट. द बेबी ऑफ अ डॉग इज नोन एज पपी एंड इट्स होम इज केनल. द बेबी ऑफ अ कैट इज किटन एंड इट्स होम इज a box or a basket. Then baby of a bird is known as chick, ya usko nestling bhi kehte hain. And the home of a bird is nest, we all know it. Then fish, the baby of a fish is fingerling and its home is known as aquarium. And rabbit, the baby of a rabbit is bunny and its home is hutch. Okay, now on page 95 you can see the homes. You can see the kennel, ye wood se banwate hain. केनल जो है, डॉग हाउस जो बनाते हैं वुड से बनवाते हैं. यू कैन सी अ केनल. बास्केट, इट इज नॉट नेसेसरी कि ऐसे ही बास्केट लेनी है. लोग बड़े बड़े कार्डबोर्ड के बॉक्स होते हैं उसके अंदर भी कैट के लिए घर बना देते हैं. और यू कैन टेक एनी राउंड बास्केट ऑल्सो, नॉट नेसेसरी कि ऐसे हैंडल वाली ही बास्केट होनी चाहिए. द नेस्ट, नेस्ट तो पता है बर्ड्स जो है वो दे कलेक्ट स्मॉल ट्विग्स, दे कलेक्ट ड्राई लीव्स, बिट्स ऑफ पेपर और क्या क्या वो कलेक्ट करके वो अपनी बीक से कलेक्ट करते हैं एंड देन दे मेक देयर नेस्ट. एक्वेरियम, एक्वेरियम नॉर्मली इज बिग, रेक्टेंगल शेप का होता है, दैट इज बिग. दिस इज फिश बाउल यू कैन से. ये जो छोटा सा बाउल जैसा है इसको लोग रखते हैं व्हेन दे कीप जस्ट वन और टू फिश, क्योंकि इस बाउल में इतनी स्पेस नहीं होती है, बहुत ज्यादा फिश इसमें नहीं रख सकते हैं. तो हार्डली इफ वन और टू फिश इज देयर देन पीपल कीप इन दिस टाइप ऑफ बाउल. अदरवाइज जब ज्यादा फिश होती है, सो एक्वेरियम इज बिग रेक्टेंगुलर शेप का होता है एंड एक्वेरियम के अंदर प्लांट्स आर देयर, एक्वाटिक प्लांट्स आर देयर एंड उसके अंदर कंटिन्यूअस, बिकॉज सिंस इट इज क्लोज फ्रॉम ऑल द साइड्स, उसके अंदर कंटिन्यूअस ऑक्सीजन की सप्लाई होती रहती है थ्रू अ पाइप. क्योंकि वाटर में अगर ऑक्सीजन नहीं मिक्स होगा तो फिश जो है वो ब्रीथ क्या करेंगे एंड इफ दे डोंट गेट ऑक्सीजन दे विल डाई. जो एक्वेरियम, जो फिश बाउल होता है दैट इज ओपन फ्रॉम द टॉप, तो उसमें तो बाहर से ऑक्सीजन आती रहती है, बट जो एक्वेरियम जो होते हैं बड़े वाले दे आर क्लोज फ्रॉम ऑल द साइड्स, तो उसमें एक पाइप के थ्रू उसमें पूरे टाइम ऑक्सीजन सप्लाई होती रहती है. एंड देन हच,
हच व्हेन पीपल कीप रैबिट एज पेट एट होम, जब लोग रैबिट को एज पेट घर पे रखते हैं देन दे गेट दिस काइंड ऑफ हच मेड. व्हेन रैबिट, सारे रैबिट तो घर में नहीं रहते, तो जब रैबिट्स अपने बाहर नेचुरल सराउंडिंग में रहते हैं देन दे मेक बरोज, वो मिट्टी में गड्ढा खोद खोद के होल जैसा बनाते हैं एंड उसके अंदर रहते हैं. सो दैट इज नोन एज बरो. ओके, बेबी ऑफ अ रैबिट इज बनी एंड इसको इनके घर को हच बोलते हैं. सो चिल्ड्रन, दीज आर द होम्स एंड बेबीज ऑफ सम डोमेस्टिक एनिमल्स एंड पेट एनिमल्स. नाउ वी विल स्टार्ट विद द एक्सरसाइज. नाउ सी, ट्राई दिस. Name one huge animal which used to be present on this earth millions of years ago. मतलब millions, 100,000, 10,000, lakh, 10 lakh, 100 lakh, millions. मतलब कितने साल पहले एक बहुत huge बड़ा सा animal था जो कि earth पे रहता था. Which used to be present on this earth. मतलब millions of years ago एक बहुत बड़ा सा animal जो कि इस earth पे present था. So name that animal. So I hope, I am sure you all know about this animal. It is dinosaur. First answer is, I will not write the question. Try this. This is page number is 95. And first answer is dinosaur. D-I-N-O-S-A-U-R-S. Dinosaurs. Okay? Second is our national animal. ये भी मुझे मालूम है कि आप सबको मालूम है. What is our national animal? Our national animal is tiger, जिसको हिंदी में शेर कहते हैं. Lion is बब्बर शेर and tiger. Tiger that is शेर. And our national bird. National bird भी I am sure सबको मालूम है. That is peacock. P-E-A-C-O-C-K. Peacock is our national bird. So national animal and national bird को मारना या उनको घर में पकड़ के रखना इज एन ऑफेंस. ये एक कानूनी अपराध है. टू किल टाइगर और टू किल बर्ड और दिस पीकॉक और टू कीप पीकॉक एज पेट एट होम इज एन ऑफेंस. इसके लिए पनिशमेंट मिलती है. ये अलाउड नहीं है. दे आर आवर नेशनल एनिमल्स. ओके, नाउ सी की वर्ड्स. वॉट आर द की वर्ड्स? एम्फीबियंस, the animals who live both in water and on land like frogs, toads, etc. Keywords means the words which may be new to you, jo aapke liye thode naye ho sakte hain. Then reptiles, they are mainly turtle, tortoise, snakes, lizard, crocodiles and alligators. They live mostly on land and some live in water too. ye zyada tar zameen pe rehte hain aur kuch pani mein bhi rehte hain. And then mammals, they give birth to their babies. For example, dog, cat, tiger, man, etc. ठीक है. Now, what are the things to remember? There are different types of animals around us. Birds have feathers and wings to fly, and animals are also three types. They can be divided into three groups. That is wild, domestic, and pet. Now, let us start with the exercises. First is take the right answer. First exercise is take the right answer. ठीक है. First is a water animal, and the options are A, butterfly, B, frog, and C is sea anemone. So out of these three, which is a water animal? Butterfly, it is an insect. Frog, it is an amphibian. Sea anemone is a, this is a water animal. So correct answer is C. Sea anemone. This is a water animal.
Second is dash is a reptile. Reptile. What are the options? A is toad, toad. B is tortoise, tortoise. And C is earth, earthworm. Now, which is a reptile? Earthworm may come in the category of insects also. Earthworm जो केचुए होते हैं वो insects की category में आएंगे, ठीक है? Although they crawl, लेकिन ये insect की category में आएंगे. So out of earthworm there are insects. Toad, toad is an amphibian. Which is a reptile? The answer is B. tortoise, tortoise is a, this is a reptile. C, third is dash is a mammal, and the options are A, monkey, B, shark, and C is alligator. Monkey is a mammal. Shark is a fish. Out of fish, only whale and dolphins are mammal. Shark jo hai, it lays eggs, ande deti hai. And alligator. Alligator also lays eggs, jisme se phir jab wo hatch ho jate, then baby alligators come out. So the correct option is A, monkey. Monkey is a mammal. And fourth, dash is a domestic animal. And the options are A is hen. Sorry, A is tiger. A is tiger. B is hen. And C is snake. Which is a domestic animal? Tiger is a wild animal. Snake is also a wild animal. Hen is a domestic animal. So the correct option is H-E-N, hen. अगर बेटा किसी में आप में से किसी का भी ये वर्क अगर छूटा है तो यू कैन कंप्लीट इट नाउ. मैं साइड में हो रही हूं. आई एम श्योर एवरीवन हैज डन दिस. नाउ नेक्स्ट एक्सरसाइज. Now next is match the following. Animals are given. In the next column their babies are given. And in third column their homes are given. You have to match them correctly. ठीक है, first column के जो numbers है वो लिखने हैं हमें babies and homes के आगे. So B is match the following. Animals, then their homes, second is babies. Animals, babies, and third is homes. What are the animals? First is horse, second hen, third is rabbit, fourth is fish, and fifth is camel. Okay, now horse, the babies are, let me write the babies also. C-H-I-C-K, chick. Then
fingerling, then foal, calf and bunny. And homes mein shelter, hutch, coop, aquarium and last is stable. Okay, now what we have to do in this is horse hai jaise abhi horse ka jo baby hai uske aage hum number 1 dalenge and jo horse ka होम होता है उसके आगे वी विल राइट नंबर 1 बिकॉज हियर द हॉर्स इज एट नंबर 1. नाउ लेट अस स्टार्ट. हॉर्स द बेबी ऑफ अ हॉर्स इज अभी पढ़ाया द बेबी ऑफ अ हॉर्स इज फॉल. सो वी विल राइट नंबर 1 हियर एंड द होम ऑफ अ हॉर्स इज स्टेबल. सो वी विल राइट नंबर 1 हियर. देन हेन. हेन के बेबी को क्या कहते हैं? व्हाट इज द बेबी ऑफ अ हेन? वी ऑल नो हेन्स बेबी इज चिक. So we will write 2 here. And what is the home of a hen? Hen ke home ko kya kehte hain? Abhi padha humne, which is coop. So yahan pe number 2 likhenge. Then third is rabbit, khargosh. Rabbit ke baby ko bolte hain bunny. So we will write 3 here. And the home of a rabbit is, rabbit ke home ko kya kehte hain? Hutch. So this is third. Then fourth is fish. The baby of a fish is fingerling and the home of a fish is aquarium. Home of a fish is aquarium where we keep fish at home. जब हम fish को घर में रखते हैं तब जो fish का home है that is aquarium. Otherwise fish का जो natural home है that is water bodies. जैसे lakes हैं, rivers हैं, pond है, सी है, ओशंस है, जो बहुत बड़ी बड़ी फिश होती है दे आर फाउंड इन ओशंस. जैसे स्नेक है, सॉरी शार्क है, वेल है, ठीक है, ये ऐसे हमको रिवर या सब जगह नहीं मिलती है. तो जो फिश का जो नेचुरल होम है दैट इज वाटर बॉडीज. व्हेन वी कीप फिश एज पेट एट होम देन इट इज एक्वेरियम. एंड फिफ्थ इज कैमल. सो द बेबी ऑफ अ कैमल इज काफ एंड द होम ऑफ अ कैमल इज शेल्टर. ठीक है चिल्ड्रन, इफ एनी वन ऑफ यू हैज मिस्ड आउट द क्लास, कोई क्लास अगर नहीं कर पाया है और लेट एडमिशन हुआ है, नहीं किया है, तो यू कैन कम्प्लीट द एक्सरसाइजेस नाउ. यहां से आप वीडियो से देख करके आप अपनी एक्सरसाइजेस कम्प्लीट कर सकते हो. ओके, आफ्टर दिस देन थर्ड क्वेश्चन इज सी इज लुक एट दीज एनिमल्स. राइट डब्ल्यू फॉर वाइल्ड, डी फॉर डोमेस्टिक एंड पी फॉर पेट एनिमल्स. ये मैं बोर्ड पे नहीं कर रही हूँ, दिस वी विल डू ओरली. आई एम श्योर ये सब ये वाली एक्सरसाइज तो आप अपने आप भी कर लोगे. फर्स्ट इज द पिक्चर ऑफ अ काउ. काउ इज व्हाट काइंड ऑफ एन एनिमल? काउ इज अ वाइल्ड एनिमल, डोमेस्टिक एनिमल और पेट एनिमल? काउ इज अ डोमेस्टिक एनिमल. सो वी विल राइट डी फॉर काउ. ठीक है, फॉर वाइल्ड यू हैव टू राइट डब्ल्यू, फॉर डोमेस्टिक डी एंड फॉर पेट पी. So cow is a domestic animal. Write D in the small box. Then fish. Fish is what kind of an animal? Fish is a pet animal. So write P in the small square. जो जैसे ये picture बनी हुई है and picture में यहाँ पे corner में एक square बना है, यहाँ पे लिखना है W और D और P. ठीक है, so fish is a pet animal. Write P. Then third is zebra. Zebra is a wild animal, so आप box में क्या लिखोगे? W. Then tiger. Tiger is also a wild animal, so tiger में आप क्या लिखोगे? W. And then parrot. Parrot is a domestic bird. Parrot को हम as domestic animal घर पे रख सकते हैं and there are lot of people who keep parrot at home, so parrot is a pet animal. तो parrot के लिए आप box में क्या लिखोगे? P. Okay children? We have done 3 exercises today. Now question answers, hots and life skills. These are still left. So this we will do in the next class. Aaj ke liye that is all for the day. And I hope beta jo bhi whatever we do in the class, please remember it. Jo bhi aap class mein padhte ho, usko ek baar fir se revise karo and remember it. Usko yaad rakho. Okay? If you have
एनी ऑफ योर वर्क इज इनकम्प्लीट, आप वीडियो देख करके आप वर्क भी कम्प्लीट कर सकते हो और जो भी पढ़ाते हैं क्लास में उसको आप याद रखो, याद रखोगे तभी फिर इसका कोई बेनिफिट है. ओके, सो रिमेम्बर दिस एंड इफ यू हैव एनी डाउट, ऑनलाइन क्लासेस आर देयर रेगुलरली, सो यू कैन क्लियर योर डाउट इन द ऑनलाइन क्लासेस. सो दैट इज ऑल फॉर द डे चिल्ड्रेन. थैंक यू सो मच एंड हैव अ गुड डे.